ये कहानी है एक स्टूडेंट विकी की, जो पहले एक टॉपर था, लेकिन क्लास 8th और 9th में आते आते वो एक एवरेज स्टूडेंट बन गया। हर साल उसको पढ़ाई पहले से ज्यादा मुश्किल लगने लगी और क्लास 10th में जब उसके बहुत बुरे मार्क्स आते हैं, पढ़ाई से तंग होकर उसने अपनी मम्मी को बोला, माँ ये पढ़ाई इतनी मुश्किल क्यों होती है, जाओ मुझे नहीं करनी है। और तभी उसकी मम्मी ने उसके माथे पे हाथ फेर के बोला, चल आज मैं तुझे एक कहानी सुनाती हूँ। एक बार एक पेंसिल तंग होकर अपने परिवार से बोलती है, मुझे नहीं अच्छा लगता बार बार शार्पनर से शार्प होना, हर बार आखिर इतना पेन में क्यों सहूं। और पेंसिल की मम्मी ने बोला, वो इसलिए बच्चे ताकि तू शार्प बन, कुछ खूबसूरत सा लिख सके। विकास बच्चे, तू भी उस पेंसिल की तरह है और